हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल किसान मेडिकल एंड आरोग्य क्लिनिक। मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर आर के यादव। दोस्तों, हम फिर से हाजिर हो गए हैं एक बहुत ही प्यारा और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर आपके बीच। दोस्तों, हम आप लोगों से काफ़ी माफ़ी चाहते हैं कि मेरा जो वीडियो है वो कुछ दिनों से जो है, इवन कुछ मंथ से जो है वो नहीं आ रहा था, क्योंकि जो हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट काम में जो है वो बिजी थे। मेरी माताजी का थोड़ा जो है तबीयत ख़राब हो गया था, इसके कारण जो है हम थोड़ा बिजी थे, इसके कारण हम वीडियो नहीं बना पा रहे थे। तो अब हम जो है वीडियो जो है कंटिन्यू करेंगे आप लोगों के बीच, और मेरे साथ आप लोग जो है वो बने रहिएगा, और बहुत ही प्यारा और इन्फॉर्मेटिव वीडियो सब जो है आप लोगों के बीच में शेयर करूँगा। ठीक है दोस्तों, तो आज जो हम वीडियो बनाने जा रहे हैं और जिसके ऊपर हम बात करने जा रहे हैं वो एक सीजनल एलर्जी, सर्दी खांसी बुखार की मरीज़ जो है आप लोग देख रहे हैं कि रोज़ ओपीडी में जो है सर्दी खांसी बुखार की जो है मरीज़ जो है वो आ रहे हैं। तो मुझे लगा कि क्यों ना हम उसके ऊपर जो है एक वीडियो बनाएं, और मेरे कुछ व्यूअर्स वगैरह थे, उन्होंने भी कमेंट करके मुझे बोला कि सर प्लीज़ उसके ऊपर जो है वीडियो बनाइए। तो आज जो है हम सर्दी खांसी और बुखार और सीजनल जो है एलर्जी से संबंधित जो है वीडियो बनाने जा रहे हैं। तो प्लीज़ आप लोग जो है इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, ताकि इसमें मेरे द्वारा दी गई जानकारी जो है आपको स्पष्ट हो, है कि नहीं, और उसके बारे में आप जो है अच्छे से समझें और उसको यूज करें, उसका फ़ायदा लें। ठीक है, तो ज़्यादा आपका समय न लेते हुए जो है इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। हेलो भाई, जैसा कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में, ये जो मेरे पास जो 5 दवा है मेनली, ये कंप्लीट पैकेज है। किसके लिए? अगर वो जो पेशेंट है वो एडल्ट है और वो आपके पास ओपीडी में क्या लेकर के आया है कि मुझे सर्दी है, खांसी हो रही है और बुखार भी है, 1 दिन से है या 2 दिन से है, मे बी 3 दिन से है, कितने भी दिन से हो, है ना। उसको आपको सबसे पहले उसका फीवर चेक करना है, कितना बुखार है ना। इसके बाद इनको आप मेनली 3 दिन के लिए ये सब दवाइयाँ जो है दे सकते हैं, प्रिस्क्राइब कीजिए मेनली 3 दिन के लिए, और डेफिनेटली जो है इनको आराम मिल जाएगा। अगर टाइफाइड वगैरह हुआ, मलेरिया वगैरह हुआ, तो बाद में उसको टेस्ट की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन फ़िलहाल जो है प्राइमरी स्तर पर इसको आप प्राइमरी ट्रीटमेंट के तौर पे आप उसको दे सकते हैं। ठीक है, या उन मरीजों के लिए हैं जो मरीज मान के चलिए कि डॉक्टर के पास नहीं जा पाए रहा है, असमर्थ है, वो मेडिकल वगैरह से ये दवाई शुरुआत के 3 दिन के लिए मंगवा सकता है। ठीक है, और देख सकता है कैसा क्या हुआ। अगर इस दवा से भी रिलीफ नहीं मिला उसको, मतलब वो ठीक, उनको लगा कि नहीं बुखार ठीक नहीं हो रहा है, तो उसको 3 दिन के बाद जो है इमीडिएट जो है वो डॉक्टर के पास जाना है ना। इधर उधर के दवाई ज़्यादा नहीं खाना है। ठीक है, तो एज़ पर माय नॉलेज, मेरे नॉलेज के अनुसार जो है ये जो दवा है वो काफ़ी बेस्ट दवा है, और ये इसका मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है कि ये दवा जो है मैंने लगभग हज़ारों लाखों पेशेंट को मैंने ये दवाई दी है और काफ़ी जो है बेहतर साबित हुआ है। इसीलिए हम आप लोगों को जो है रिकमेंड कर रहे हैं कि ये दवाई जो है आप लोग यूज़ कीजिए। ठीक है, तो एक एक दवा एक एक करके जो है इस दवा के बारे में जो है हम डिस्कशन करते हैं कि क्या है ये, किस चीज़ में काम आती है। ठीक है, तो एक बार जो है आपको हम जूम करके बता देते हैं कौन कौन सी दवा है, इसका नाम क्या है। तो पहला जो है इसमें एक एंटीबायोटिक है जिसका नाम मोनोसेफ O200 है, ये एक एंटीबायोटिक होती है। ठीक है, दूसरा जो है वो सीनारेस्ट है, टैबलेट का नाम, जिसके अंदर एंटी एलर्जी, एंटी कोल्ड और फीवर की दवाई मिलाई होती है। ठीक है, और ये जो आप देख पा रहे हो एसी लॉक 300 है mg है, ये एक गैस की दवाई होती है, गैस एसिडिटी की दवाई होती है। ठीक है, और ये जो आप देख पा रहे हैं पामाजिन गोल्ड है,
ये जो है ये बेसिकली जो है सर दर्द की और थकान हरासमेंट की जो है दवा है। और ये जो है ये एक कफ सिरप है जो कि काफ़ी आप लोग जानते हुए काफ़ी जाने माने कफ सिरप है और काफ़ी जो है लगभग 50 वर्षों से जो है ये मार्केट में जो है अपना जो है जलवा बिखेर के रखे हुए हैं। ठीक है, गिलिटस भी इसको किसी पहचान की शायद ज़रूरत नहीं है, ये मार्केट में ऑलरेडी अपना जो है पहचान बना चुका है। ठीक है, काफ़ी जाने माने कफ सिरप है ये, सूखी खांसी के लिए और वेट कफ दोनों के लिए, गीली खांसी के लिए भी है। ठीक है, तो 1 बाय 1 करके जो है इसके बारे में हम आइए जानकारी ले लेते हैं। ठीक है, इसका डोज क्या है, पेशेंट को कैसे देना है, कितने दिन के लिए देना है, ये सब जो है हम आपको बताते हैं। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं हम मोनोसेफ जो एंटीबायोटिक है वहाँ से शुरुआत करते हैं। ठीक है, तो ये जो हम दवाई बता रहे हैं एक एडल्ट का डोज बता रहे हैं, एडल्ट मान करके जिसका उम्र कम से कम जो है वो 18 साल का है और वज़न जो है एटलीस्ट 50 केजी का है या 45 केजी या 40 केजी के ऊपर का है। ठीक है, उसके लिए हम ये डोज बता रहे हैं। इसके बाद एज पर वेट और एज को आप इसका डोज जो है कैलकुलेट करके आप पेशेंट को दे सकते हैं। ठीक है, तो पहला है मोनोसेफ O200। इसके अंदर होता है सेफोडॉक्सिम 200 mg। सेफोडॉक्सिन एक सेफेलोस्पोरिन ग्रुप की दवा है कि नहीं, जो कि बैक्टीरियल की सेल वाल को जो है डैमेज करके उसकी ग्रोथ को इनहिबिट कर देता है और बैक्टीरिया को मार देता है। यह एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम कैटेगरी की दवा है, मतलब या तो एक ग्राम नेगेटिव और ग्राम पॉजिटिव दोनों को मारने का क्षमता रखती है। ठीक है, और ये 3rd जनरेशन सेफेलोस्पोरिन ग्रुप की दवा है जिसके अंदर सिफिक्जिम आता है, सेफ्ट्राइक्सोन आता है, सेफोडॉक्सिम तो ये है ही, सेफोटेक्सिम आता है, ये सब 3rd जनरेशन सेफेलोस्पोरिन ग्रुप की दवा है। और ये क्यों देते हैं इसमें, ताकि जो अगर मरीज़ हमारे पास फर्स्ट टाइम आता है तो हमको पता नहीं होता है कि उसको मतलब ये वायरल के वजह से हो रहा है या बैक्टीरियल की वजह से हो रहा है या हमको इन्फ्लुएंजा है क्या है, इसके लिए जो है मे बी ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण भी उसको खांसी वगैरह हो रहा होता है, उसके कारण जो है हम ये एंटीबायोटिक चलाते हैं उसमें। या अगर उसको वायरल भी है, फीवर है, वायरल मतलब कोल्ड है, तो उसको ये जो सेकेंडरी इन्फेक्शन उसको बैक्टीरियल ना हो उसके वजह से, इसके लिए भी जो है ये दवाई जो है हम देते हैं। तो इसका डोज जो है मेनली आप फर्स्ट टाइम अगर कोई मरीज आए तो उसको 3 दिन के लिए दीजिए। इसका 1 टेबलेट सुबह 1 टेबलेट शाम है। ठीक है, 1 टेबलेट सुबह दीजिए और 1 टेबलेट शाम में दीजिए। सुबह शाम जो है इसको BD करके बाय ए डे करके आप चलाइए। ठीक है, ठीक है, अब मूव करते हैं सेकेंड जो दवाई है उसका नाम है सीनारेस्ट। ठीक है, सीनारेस्ट है ये। इसके अंदर होता है, जूम करके दिखाते हैं, इसके अंदर होता है पैरासीटामोल, फिनाइलनेफ्रीन हाइड्रोक्लोराइड प्लस क्लोरफेनियामाइन मेलिएट, एंटी कोल्ड। तो पैरासीटामोल के बारे में हम पहले बात कर चुके हैं, ये फीवर की दवाई है, बुखार को जो है कम करता है। पैरासीटामोल इसमें होता है 500 mg और फिनाइलनेफ्रीन 10 mg और क्लोरफेनियामाइन मेलिएट जो है वो 2 mg होता है। ठीक है, तो पैरासीटामोल के बारे में तो आप लोग जानते हैं और हमने अपने पिछले वीडियो में भी बात किया था कि ये एक फीवर की दवाई है, मतलब बुखार की दवाई है। इसका आइडियल जो है क्या डोज वगैरह होता है वो भी हमने एक वीडियो में, जो मेरे पिछले वीडियो देखे उसमें हमने डिस्कस किया है। ठीक है, और एक फिनाइलनेफ्रीन और क्लोरफेनियामाइन मेलिएट के बारे में मैंने, जो मेरा पहला वीडियो है कफ सिरप का स्कोरिल D+ के, उसमें भी मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ कि वो क्या है, मतलब किस काम आता है। बेसिकली जो हमारे मतलब जो थ्रोट होता है, कंठ जो है, कंठ में जो है कुचकुची होता है, खराश वगैरह रहता है, तो उसमें हो नाक से पानी आता है, छींके आती है, नोज जो है फेस वगैरह रेड हो जाता है, रेडनेस हो जाती है, तो आंखें लाल वगैरह हो जाती है, तो ये सब बेसिकली जो है
उसको कंट्रोल करने में ये दोनों फिनाइलनेफ्रीन और क्लोरफेनिरामाइन मैलिएट ये दोनों जो है काफ़ी जो है लाभदायक होता है। ठीक है, तो इसका डोज की बात करें तो ये भी जो है 1 टेबलेट सुबह और 1 टेबलेट शाम, सुबह शाम 3 दिन के लिए दीजिए, मतलब 6 टेबलेट को, है ना। और खाना खाने के बाद यूज करना है इसको। ठीक है, और मूव करते हैं यहाँ पे। ये है एसिलॉक 300। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि एसिलॉक 300 एक गैस और एसिडिटी की दवा है। तो इसको हम 1 गोली जो है सुबह खाली पेट पेशेंट को दे देंगे। इसके बाद नाश्ते के बाद जो है ये गोली 1 गोली सुबह शाम और ये भी 1 गोली सुबह शाम देंगे। ठीक है, और इसको सुबह 1 खाली पेट एसिलॉक 300 दे देना, ताकि उसको एंटीबायोटिक के वजह से उसको एसिडिटी, पेट में दर्द ना हो, इसके लिए। ठीक है, चौथा जो एक दवा है उसको पामाजिन गोल्ड या और भी नाम से मार्केट में आता है, सुमो नाम से भी काफ़ी प्रसिद्ध है, एल्केम कंपनी की। तो इसको हम उस पेशेंट को देंगे जो पेशेंट मान के चलिए कि उसको इस तीनों दवाई से मान के चलिए कि उसको लगता है कि सर दर्द ज़्यादा हो रहा है ना, सर दर्द इस तीनों दवाई लेने के बाद भी सर दर्द ठीक नहीं हो रहा है, या बॉडी पेन हो रहा है, पूरे बदन में ऐसा लग रहा है कि थकान है, हरासमेंट है, तो इसको आप 1 गोली इसको खाना खाने के बाद 1 गोली इसको दे दीजिए। उसका थकान वगैरह सब इसके साथ ही 1 गोली इसको ये दे देना है। अब ये तीनों गोली खाने के बाद अब लास्ट में इसको जो है ये कफ सिरप जो है पिलाना है। ठीक है, लास्ट में ये कफ सिरप कितना देना है इसको 10 ml। अगर एडल्ट की बात कर रहे हैं हम तो 10 ml सुबह, 10 ml दोपहर, 10 ml शाम, सुबह दोपहर शाम 10-10 ml करके देना है 3 बार करके। ठीक है, इसका डोज यही एक्यूरेट और बेहतर है। ठीक है, और इसकी कंपोजिशन की बात कर लें तो इसमें होता है डेक्स्ट्रोमेथ्रोफान हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोरफेनिरामाइन मैलिएट, गुआफेनिसिन, और इसमें एक एक्स्ट्रा चीज़ है अमोनियम क्लोराइड जो है वो मिला हुआ रहता है। ठीक है, ये डेक्स्ट्रोमेथ्रोफान एक जो है कफ डिप्रेसेंट की तरह काम करता है। उसको कफ को है मतलब फ्रीक्वेंसी ऑफ खांसी की जो फ्रीक्वेंसी है उसको कम कर देता है। ठीक है, और क्लोरफेनिरामाइन मैलिएट के बारे में आप जानते हैं कि एंटी एलर्जी है, जो कि नाक से पानी आना, स्नीजिंग, छींके वगैरह आना, ये सब जो है कम करता है। गुआफेनिसिन के बारे में भी हम अपने एक वीडियो में बात कर चुके हैं कि ये जो है कफ को एक्सपेल आउट, मतलब कफ जो अगर बलगम जो बना हुआ है उसको जो है बाहर निकालने के लिए काम करता है। ठीक है, और अमोनियम क्लोराइड जो है एक एक्सपेक्टोरेंट की तरह काम करता है, मतलब जो कफ को छोटे छोटे टुकड़े में तोड़ करके उसको बाहर निकालने का काम करता है। ठीक है, तो अब दिमाग में बहुत सारे व्यूअर्स को मेरे आ रहे होंगे कि सर इसको जो है किस टाइप के खांसी में इसको यूज़ करना है, मतलब सूखी खांसी में या गीली खांसी में, मतलब ड्राई कफ में या वेट कफ में। तो इसको आप दोनों टाइप के कफ खांसी में आप यूज कर सकते हैं, दोनों टाइप के जो है कफ में, वेट कफ में भी और ड्राई कफ में भी यूज कर सकते हैं। लेकिन मेनली मैं आपको बोलूँगा कि ये ड्राई कफ के लिए मेनली ये यूज ज़्यादा होता है। अगर आपको वेट कफ है, मतलब खांसी लगता है कि कफ जो है जमा हुआ है सीने में, तो आप इसके एक और इसका भाई आता है गिलिंटस बीएम करके, उसको आप लीजिए। ठीक है, तो ये मेरा जो है कंप्लीट जो है ट्रीटमेंट रहा कौन से मरीज के, जिसको सर्दी है, खांसी है, बुखार है। ठीक है, और वो फर्स्ट टाइम अगर आपके पास आता है कि भाई सर मुझको सर्दी खांसी बुखार है, अभी इस टाइम जो है इसी टाइप का जो इन्फेक्शन वगैरह चल रहा है, और सेम यही प्रॉब्लम हो रहा है पेशेंट को, जितने भी ओपीडी में आ रहा है मेरे में यहाँ या किसी और डॉक्टर के यहाँ, वो सब सर्दी खांसी बुखार के ही मरीज आ रहे हैं। तो प्लीज़ आप लोग जो है इसको पहला प्राइमरी ट्रीटमेंट के बेस पर इसको ये सारे मेडिसिन उसको दीजिएगा। लेकिन कितने दिन के लिए आपको देना है? 3 दिन के लिए देना है। ठीक है, 3 दिन के लिए आप इसको
चलाइए। 3 दिन के बाद मरीज को फिर से बुलाइए, ठीक है। फिर से बुलाइए कि कैसा फील हो रहा है। अगर उसको सही लग रहा है, बुखार ठीक है, फीवर अगर कम हो गया है, तो उसको कहिए कि 3 दिन और कंटिन्यू करें, ठीक है। लेकिन उसको दवा खाने से बुखार चला जा रहा है, लेकिन बुखार फिर से आ रहा है, ठीक है, तो उस केस में आप क्या कीजिए, पेशेंट का जो है फिर जांच करने की विषय है। फिर उसको आप ब्लड टेस्ट के लिए भेज दीजिए, ठीक है। सीबीसी करवाइए, विडाल टेस्ट करवाइए, एज पर सिम्टम जो है उसको जांच के लिए भेजिए उसका ब्लड सैंपल, ठीक है दोस्तों। तो आई होप मेरे द्वारा जो है दी गई सारे जानकारी आपको क्लियर हो गया हो। फिर भी अगर इससे संबंधित कोई भी आपका सलाह हो, प्रश्न हो, कोई सुझाव आप देना चाहते हैं, तो बेहिचक आप दीजिए। कोई सवाल हो तो आप बेहिचक जो है पूछ सकते हैं। या तो कमेंट बॉक्स में उस क्वेश्चन को आप टाइप करके हमको भेजिए, या तो मेरा नंबर जो है वो मैं आपको दे देता हूँ, एक बार नोट डाउन कर लीजिए। 7741971892। एक बार फिर से मैं आपको दोहरा देता हूँ, 7741971892, ठीक है। एक बार हिंदी में बोल देता हूँ, 7741971892, ठीक है। अगर आप लोग नहीं लिख पाए हैं तो वीडियो को जो है पॉज कर करके इसको एक बार लिख लीजिएगा, ठीक है। इस पर आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, ठीक है। जैसा आप चाहें वैसा बात कर सकते हैं, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ दोस्तों मेरे जो है वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, फ्रेंड सर्कल में, ग्रुप्स वगैरह में, सब में शेयर कीजिए, ठीक है। और वीडियो को प्लीज़ लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना कतई नहीं भूलिएगा। आप लोग ध्यान नहीं देते हैं मेरे ऊपर। हम लोग बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं और बहुत अच्छे तरीक़ा से समझाते हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि जल्दी वायरल हो, ठीक है। तो आई होप दोस्तों जो है आपको जो है सारा जानकारी क्लियर हो गया होगा। आज के लिए बस यही, मुझे दीजिए अलविदा, ठीक है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।